चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया। देखा आपने लापरवाही का नतीजा। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। हाय हाय तो तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। अपने जिगर को नाचू आज छम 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 छम। प्यारी समझ गई। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? जय बजरंग बली। आयो रे माँ। आयो रे माँ। अबे साले तभी माय के चोदो मामो तेरा बहन के
गाड़ी कितनी औसम है। भगवान कसम क्या प्रोग्राम दिखा दिया तूने। तो हाँ जी गाइस, कैसी लगी वीडियो? अगर आपके चेहरे पे स्माइल आई है ना भाई, तो भाई कमेंट करके जाना, ठीक है। और भाई बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आपको तो पता है सारी चीज का, और हम कंटिन्यू कर रहे हैं सारी चीज। तो आपका प्यार और आपका सपोर्ट बहुत जरूरत है हमें इस चीज की, क्योंकि अभी चैनल की रीच बहुत ज्यादा डाउन है। तो उठने में टाइम लगेगा, वो तभी उठेगी जब आप सपोर्ट करोगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।